ओम नमो स्री वेंकटे स्रयावन। मैं प्रोफेसर स्वी एसस नरायन राजू योट्यूब चानल में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। पदों की व्याक्या की इस शुंकला में आज मैं और एक पद की व्याक्या करने जा रहा हूं। अब दीरे दीरे मनु कर्म पत में प्रवृत्त होकर आगे बढ़ते वक्त क्या क्या हुआ है किस प्रकार समय घटित होते जा रही हैं। अब हम देखेंगे देखिए दिन और रात के बीतने के साथ मतलिये समय सब्ता कौकर कैसे रहा था इस पद में कवी कैसे बता रहे है जैसंग प्रशाजिक शब्दों में देखेंगे विजन जगत की तंध्रा में तब चलता था सूना सपना ग्रह पत के आलोक वृत्त से काल जाल तनता अपना इसमें देखें सबसे पहले कटिन शब्दार्द देखेंगे विजन निर्जन तंध्रा अलस्य अलोक वृत्त प्रकाश मंडल ग्रह पत आकाश यहां देखेंगे कभी का कहना यह है कि उस एकांत और सुनसान जगह में मतलब सुनसान प्रदेश में रहते हुए निज्य कर्म से निवृत्त होने के पश्चात मनु अत्यन्त विचाहार मुद्रा में कोई हुए अर्दचेतन अवस्ता में लेटे रहते हैं लग्ताता जैसे सुनसपन देख रहे हो उदर आकाश में सूर्य चेंद्र आधी ग्रहों और नक्षत्रों के प्रकाश मंडल से समय अपना विस्तार करता जाता था अर्दात इसका अर्द यह है कि दिन और रात के बीतने के साथ साथ समय जैसे सपता, मास, वर्ष आधी निकलते जाते हैं इस पद की जो विसेशता है आप देखेंगे यहां उतरार्थ में जाल तांता था के स्तान पर कवी ने तंता प्रयोग किया है जो अपने आप में प्रेरनार्द लिये हुई हैं चंद और गती की रक्षा के लिए कवी को ऐसा करने की स्वतनतरता तो होती हैं यह तो साधारिंसी बात है यहां कवी ने अपना आशे वक्रमार्ग से प्रकट किया है इसलिए परियायोक्ती अर्द अलंकार है जाल शब्द विस्तार और फंदा दोनों अर्दों का वाचक है दोसरे अर्द के विना तंता क्रिया असंगत होगी इसलिए स्लेश अलंकार है काल में शिकारी के व्यावहार का आरोप करने से समासोक्ती अलंकार है जिससे आशय यह है कि जैसे शिकारी अपना जाल फैला कर जीवों को फसाता है ऐसे ही समय भी अपना प्रपंच फैला रहाता हूँ दंत्य वर्णों की आवृत्ती होने से सुरुती अनप्रास भी इसमें हैं इसके द्वारा इस पद में कभी जैसे शनकार प्रसाजी मनु का समय ही नहीं जिस प्रकार सुस्टी का आरंब दीरे दीरे जिस प्रकार विलकुल एकदम दीरे दीरे आगे बढ़ रहे हैं जिस प्रकार जैसे शनका प्रसाज मनु के माध्यम से जिस प्रकार समय आगे बढ़ रहे हैं इसके बारे में बताते हैं कि विजन जगत की तंद्रा में तब चलता था सूना सपना ग्रहपत के आलोक वृत से काल जाल तनता अपना बहुत बहुत दन्यवाद